जय माता दी गैस। मुझे 2 एसी कंप्लेन था, तो हम साइड पे पहुंच के चेक किए तो एसी में दोनों एसी में गैस नहीं था। तभी हम लोग साइड पे चेक के लिए दोनों मशीन गैस नहीं था, तो अपन लीकेज चेक करके फाइंड आउट करके भी गैस चेक नहीं आ रहा है। लेकिन क्या सामने खाड़ी है ना, मतलब खाड़ी का नाला है, नाले की वजह से ना अंदर जो कॉयल होते हैं तो कॉयल ख़राब हो जाते हैं। आप देख सकते हैं हमारा कॉयल का जो था लीकेज फाइंड आउट हो गया है। अब यहाँ पे हम गैस चार्जिंग करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा साइड है, चूना भट्टी का साइड है, तो सामने नाला है ना, नाले की वजह से तो जितने भी कॉयल होते हैं जल्दी ख़राब हो जाते हैं। जितने एसी भाई लोगों को सबको पता है कि खारा पानी और नाले से प्रॉब्लम आता है एसी का। तो जहाँ भी कोई भी साइड रहेगा नाला और इसका खाड़ी का तो प्रॉब्लम होता है एसी का। और इससे हमारा साइड है चूना भट्टी का। तो हमारे चैनल पर आप नए हो तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और बेल आइकन ना दबाएं खुले और ऐसे दिखते रहे हमारा साइड को। जय माता।